आपसे मुअद्दबाना इल्तिमास है कि ये मामला मुझ पर छोड़ दें। और मेरी दरख्वास्त है कि आप बखैर आफियत दमिश्क लौट जाएं। रेनॉल्ड को उसके किए की सजा जरूर मिलेगी, मैं कसम खाता हूं, वरना हम सब यहीं मारे जाएंगे। हाँ, यूं ही मगर नहीं होगी खत्म। आपको खुसूसी मुआलिज भेज रहा हूं, कबूल कीजिए। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम।